Hello students, welcome to Easy Biology Tutorials. Today we are going to start with the new chapter, that is respiration in plants. And this is the next chapter of plant physiology. So basically students, what is meant by respiration? Respiration is oxidation of food material breaking of the carbon single bonds of complex molecules within the cell to release energy for ATP synthesis. It is called as cellular respiration. Students, जो भी हम खाते हैं ठीक है वो खाना डाइजेस्ट होकर ग्लूकोज के फॉर्म में हर एक सेल के पास चला जाता है एंड हर सेल क्या करता है उस ग्लूकोज को तोड़ देता है उस ग्लूकोज के कार्बन बॉन्ड्स को तोड़ के एनर्जी प्रोड्यूस करता है विद द प्रोसेस ऑफ सेलुलर रेस्पिरेशन वही एनर्जी दिस एनर्जी इज यूज्ड फॉर एब्जॉर्प्शन ट्रांसपोर्टेशन मूवमेंट रिप्रोडक्शन ब्रीदिंग एक्सेट्रा ठीक है स्टूडेंट्स यही जो होती है हमारी फूड मटेरियल्स आर यूज्ड इन डिफरेंट मेथड्स The equation for respiration is glucose plus oxygen converts into carbon dioxide plus water plus ATP. Glucose है उसके अंदर carbon carbon bonds है and जब उसमें oxygen plus होती है oxidation हो जाती है तो it breaks down with the release of carbon dioxide and water and along with the release of energy. The ultimate source of food that is respired is the photosynthesis. Photosynthesis की help से students हमने पढ़ा है कि plants क्या करते हैं food बनाते हैं glucose synthesize करते हैं and फिर उसको क्या करते हैं respiration के process में use करते हैं see this is the mitochondria this is the chloroplast chloroplast does the photosynthesis it makes the energy and this energy or in the form of glucose it goes to mitochondria mitochondria iski oxidation karke isko carbon dioxide and water ke andar convert kar deta hai so jo bhi hame food milta hai in plants that is with the help of photosynthesis only compounds that are oxidized during respiration are called respiratory substrates ab students ye dekho humne respiration ke equation ko read kiya tha that was glucose plus oxygen to jo bhi substances oxidize ho rahe hain unko hum kya bolte hain respiratory substrates For example, carbohydrates is the most common respiratory substrate क्योंकि carbon hydrate से directly क्या बन जाती है glucose बन जाती है then proteins, fats and organic acids are other respiratory substrate that are used to form energy. The energy is released. The energy released is not used directly, but it is used to synthesize ATP. When energy is needed. ATP is broken down hence ATP acts as energy currency of the cell so students kya hota hai whenever the energy is released it is not released directly but ye ATP ke form mein hamare paas aati hai aur jab bhi hame kisi energy ki zarurat hai hum us ATP ko kharch karke energy bana lete hain theek hai to respiration ke process mein ATP is the main process that is ATP is the main energy currency that is synthesized by the plant जब भी हमें जरूरत पड़ेगी हम एटीपी को खर्च के क्या बना लेंगे आगे अपनी एनर्जी नीड्स को कंप्लीट कर लेंगे नाउ स्टूडेंट्स देखो रेस्पिरेशन इज द प्रोसेस ऑफ ऑक्सीडेशन ऑफ फूड तो ऑक्सीडेशन के लिए ऑक्सीजन चाहिए ऑक्सीजन के लिए गैसेस एक्सचेंज होना जरूरी है तो प्लांट्स के अंदर ब्रीदिंग होती कैसे है बेसिकली फॉर रेस्पिरेशन प्लांट्स गेट ऑक्सीजन एंड गिव आउट कार्बन डाइऑक्साइड रेस्पिरेशन के लिए प्लांट्स क्या करते हैं ऑक्सीजन अंदर लेते हैं एंड कार्बन डाइऑक्साइड क्या करते हैं बाहर छोड़ते हैं जस्ट सेम एज द केस ऑफ एनिमल्स एनिमल्स भी क्या करते हैं दे ब्रीद इन ऑक्सीजन ब्रीद आउट कार्बन डाइऑक्साइड लेकिन एनिमल्स के अंदर ब्रीदिंग के लिए एक पूरा रेस्पिरेटरी सिस्टम प्रेजेंट है ऐसा कुछ भी प्लांट्स के अंदर नहीं है प्लांट्स के लीफ के सर्फेसिस के ऊपर स्मॉल पोर्स होते हैं दे आर नोन एज द स्टोमेटा
एंड प्लांट्स के स्टेम के ऊपर जो पोर्स होते हैं दे आर नोन एज लेंटिसल्स. तो इन प्लांट्स गैस एक्सचेंज ऑकर्स थ्रू स्टोमेटा एंड लेंटिसल्स. ठीक है, ये पोर्स होते हैं जो स्टेम एंड लीफ के ऊपर प्रेजेंट है, जो क्या करते हैं हमारी ब्रीदिंग के अंदर हेल्प करते हैं. व्हाई प्लांट्स नीड नो स्पेशलाइज्ड रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स. ईच प्लांट पार्ट टेक केयर ऑफ इट्स ओन गैस एक्सचेंज नीड्स. सो गैस ट्रांसपोर्ट इज वेरी लिमिटेड. अब हर प्लांट का हर पार्ट है, जो प्लांट का हर पार्ट वो क्या करता है, अपने गैसेस एक्सचेंज का खुद ध्यान रखता है कि अगर रूट्स को गैस रूट्स को ऑक्सीजन चाहिए तो रूट्स के पास अलग से ऑर्गन है गैसेस एक्सचेंज के लिए, लीव्स के पास पास अलग से ऑर्गन है, स्टेम के पास अलग से ऑर्गन है फॉर द गैसेस एक्सचेंज. सो गैस एक्सचेंज इज वेरी लो एज कंपेयर टू एनिमल्स. ठीक है, leaves are adapted for maximum gas exchange during photosynthesis. During this, oxygen is released within the cell. तो photosynthesis के time पे सबसे ज़्यादा gases exchange होती है and उस time पे carbon dioxide नहीं oxygen release होती है. Why do plants need no specialized respiratory organs? अब देखो हमने ये देखा कि हमारे अंदर तो respiratory system पूरा specialized है. Plants को इसकी ज़रूरत क्यों नहीं? क्योंकि exchange तो plants कर रही हैं. Either through stomata or lenticels or root here, जिसकी भी help से exchange कर रहे हैं, plants भी तो gases exchange कर रहे हैं. So why do they don't need the specialized respiratory organs? Because most living cells have contact with the air. They are located close to the plant surface. In stems, living cells are organized into the thin layers beneath the bark. This is the bark. बार्क के नीचे लिविंग सेल्स क्या है लोकेटेड है, जाइलम एंड फ्लोएम, जो भी लिविंग सेल्स हैं वो लोकेटेड हैं, जिनको क्या चाहिए गैसेस एक्सचेंज चाहिए. दे आल्सो हैव लेंटिसल्स. तो हर एक पार्ट के पास अपना अपना एक रेस्पिरेटरी एक्सचेंज के लिए ऑर्गन प्रेजेंट है, लेंटिसल्स या स्टोमेटा. एंड हर एक जो भी मतलब कि जो भी प्लांट का पार्ट है, हर पार्ट ही क्या है एक्सपोज्ड टू एयर है, तो इसको इतनी ज्यादा प्रॉब्लम नहीं आती है गैसेस एक्सचेंज करने के लिए. In leaves, stems and roots, parenchyma cells are loosely packed that provide interconnected air spaces. Leaves, stems and root ke case mein kya hota hai students, parenchyma cells jo hote hain they are loosely packed that provide interconnected air spaces. Parenchyma cells ke andar humne dekha hai air cavities present hoti hai, air spaces present hoti hai, उसके अंदर भी एयर फिल्ड हो जाती है. एंड इन दिस वे द एयर इज ट्रांसपोर्टेड फ्रॉम द थिन स्पेसेस और द कैविटीज बिटवीन द सेल्स. नाउ लेट अस गो टू द नेक्स्ट टॉपिक एंड दैट इज व्हेन ग्लूकोज इज मिक्स्ड विद ऑक्सीजन. वन ग्लूकोज मॉलिक्यूल इज मिक्स्ड विद वन ऑक्सीजन मॉलिक्यूल, इट प्रोड्यूसेस 6 कार्बन डाइऑक्साइड, 6 वाटर एंड 1 एटीपी. कंप्लीट कंबर्शन ऑफ glucose yields energy, most of which is given out as heat. ठीक है, complete combustion of glucose बहुत सारी energy yields करती है and जिसकी जो क्या है heat के form में release होती है. जो फालतू के products है carbon dioxide and water वो क्या हो जाते हैं, carbon dioxide is breathe out, पर जो plants की carbon dioxide होती है वो photosynthesis बनाने के लिए use हो जाती है, मतलब ग्लूकोज बनाने के लिए यूज हो जाती है. दिस एनर्जी इज यूटिलाइज्ड टू सिंथेसाइज द अदर मॉलिक्यूल्स. अब ये जो एनर्जी हुई है तो यही क्या हो जाती है, फोटोसिंथेसिस में यूज हो जाती है. वाटर भी फोटोसिंथेसिस में एंड कार्बन डाइऑक्साइड भी फोटोसिंथेसिस में यूज हो जाता है. मतलब बेसिकली जो प्लांट्स के जो रेस्पिरेटरी सबस्ट्रेट हैं दे आर फॉर्मिंग द एनर्जी एंड जो बाय प्रोडक्ट्स हैं दे आर यूज्ड बाय प्लांट्स फॉर फर्दर लिविंग रिएक्शंस. अब देखो ड्यूरिंग ग्लूकोज कैटाबॉलिज्म, व्हाट इज ग्लूकोज कैटाबॉलिज्म. ग्लूकोज कैटाबॉलिज्म इज द ब्रेकिंग डाउन ऑफ ग्लूकोज इनटू स्मॉल पार्ट्स. नॉट ऑल द लिबरेटेड एनर्जी गोज आउट एज हीट. ग्लूकोज इज ऑक्सीडाइज्ड इन स्मॉल स्टेप्स. इट इनेबल्स स्मॉल स्टेप्स टू कपल रिलीज्ड एनर्जी टू एटीपी सिंथेसिस. सो इट इज नॉट लाइक दैट कि ग्लूकोज डायरेक्टली ब्रेक हो जाती है एंड गिव्स आउट अ लॉट ऑफ एनर्जी. नो, इट इज completed in various steps and these steps are small small steps जिसके end पे हमारा जो product होता है that is ATP, carbon dioxide and water. तो respiration के steps में oxygen use हो जाती है, carbon dioxide, water and energy are released.
certain organisms are adapted to anaerobic conditions and some are facultative anaerobes, other are obligate. So students, now we know that ki respiration kya hota hai, oxidation of food. But in the absence of anaerobic respiration, respiration is of two types. Respiration in the absence of oxygen, aerobic respiration, respiration in the presence of oxygen. ठीक है जी, did you understand this? Now what are facultative? Suppose an aerobic facultative. Does an aerobic respiration normally but when the glucose is available it does respires aerobically. ठीक है, मतलब फैकल्टेटिव. ऑब्लिगेट क्या होते हैं? ऑब्लिगेट एनारोब्स. कैन नॉट रिस्पायर एरोबिकली. ऑब्लिगेट मतलब कंपल्सरी. ठीक है, इनका कोई सब्स्टिट्यूट नहीं होता है. So in this way, this is the meaning of obligate and facultative anaerobes. Obligate मतलब वो compulsory रहेंगे, जिस भी condition में अगर obligate anaerobe है तो वो anaerobe ही रहेगा, obligate aerobe है तो वो aerobe ही रहेगा. Facultative है, aerobic है, वो anaerobic respiration भी कर सकते हैं, aerobic भी कर सकते हैं. So in this way, these two terms vary. Now to our first part of respiration comes the glycolysis. Glycolysis is also known as the EMP pathway on the base on the name of the scientist who discovered it. So what is glycolysis? It is a partial oxidation or breakdown of glucose to two molecules of pyruvic acid in the absence of oxygen. So ye aapko yaad rakhna hai ki glycolysis is an anaerobic pathway because it is not using oxygen. Anaerobic pathway and it is common to aerobic and anaerobic respiration. Common hai ye, occurs in all organisms. So students, agar aapko question aa gaya that glycolysis is absent in, you have to write the answer none. Kisi mein bhi absent nahi hoti hai glycolysis. Theek hai, ye kahan pe hoti hai? When mitochondria hai. माइटोकॉन्ड्रिया तो प्रोकैरियोट्स के अंदर प्रेजेंट नहीं होता, लेकिन प्रोकैरियोट्स में भी ग्लाइकोलाइसिस का प्रोसेस होता है. सो इट अकर्स इन द साइटोप्लाज्म ऑफ ऑल द लिविंग ऑर्गेनिजम्स, प्रोकैरियोट्स एज वेल एज द यूकैरियोट्स एज वेल एज जितने भी ऑर्गेनिजम्स प्रेजेंट है इस दुनिया में, सबके अंदर ग्लाइकोलाइसिस का प्रोसेस होता है एंड इट टेक्स प्लेस इन द साइटोप्लाज्म ओनली. ये देखो, ये ग्लूकोज है हमारा. ग्लूकोज आफ्टर द ग्लाइकोलाइसिस रिलीजेस द पाइरूवेट मॉलिक्यूल्स. ठीक है, अब ये पाइरूवेट मॉलिक्यूल्स या तो इथेनॉल बना लेंगे या फिर वो एसिटाइल कोएंजाइम ए के थ्रू क्रेब्स साइकिल के अंदर एंटर हो जाएंगे. पाइरूवेट इज अ फोर्क इन द मेटाबॉलिक रोड. पाइरूवेट इज अ फोर्क मतलब ये किसी भी रास्ते में जा सकता है. एक बार ग्लाइकोलाइसिस हो गई, उसके बाद पाइरूवेट बन गया. पाइरूवेट कैन बी ऑक्सीडाइज्ड फर्दर, प्रॉपर एंड कंप्लीट ऑक्सीडेशन हो सकती है इसकी, या फिर इसको ऐसे ही छोड़ा जा सकता है एंड इथेनॉल एंड लैक्टिक एसिड इसके बाय प्रोडक्ट्स फॉर्म हो सकते हैं. एंड फर्दर जो इसके बाय प्रोडक्ट्स फॉर्म होते हैं स्टूडेंट्स, वो बाय प्रोडक्ट्स हम यूज कर सकते हैं. नाउ देखो, व्हाई द ग्लाइकोलाइसिस इज आल्सो नोन एज द ईएमपी पाथवे. इट्स स्कीम वॉज गिवन बाय गस्तव एम डेन, Otto Meyrnhof and John Jacob Parnas. ठीक है, Emden, Meyrnhof and Parnas pathway. इसका नाम EMP pathway है on the name of the scientist who discovered it.
इन एनरोब्स इट इज द ओनली प्रोसेस ऑफ रेस्पिरेशन. ग्लाइकोलाइसिस के बाद ग्लूकोज इज कन्वर्टेड इनटू टू पाइरुविक एसिड्स एंड ग्लूकोज इज कन्वर्टेड इनटू टू पाइरुविक एसिड्स एंड विद द रिलीज ऑफ एनर्जी. बट यहाँ पे जो ग्लूकोज है ये कंप्लीट ऑक्सीडेशन नहीं है क्योंकि पाइरुवेट इज नॉट कंप्लीट ऑक्सीडेशन प्रोडक्ट ऑफ द ग्लूकोज. ग्लूकोज का कंप्लीट ऑक्सीडेशन प्रोडक्ट क्या होगा? कार्बन डाइऑक्साइड एंड वॉटर. नाउ स्टेप्स पे आते हैं ग्लाइकोलाइसिस के. फर्स्ट स्टेप में क्या होता है? इन प्लांट्स ग्लूकोज इज डिराइव्ड फ्रॉम सुक्रोज और फ्रॉम द स्टोरेज ऑफ कार्बोहाइड्रेट्स. हमें पता है एंड प्रोडक्ट ऑफ फोटोसिंथेसिस क्या है? सुक्रोज और कार्बोहाइड्रेट्स. सुक्रोज इज कन्वर्टेड इनटू ग्लूकोज एंड देन फ्रक्टोज बाय एन एंजाइम इनवर्टेज. इनवर्टेज एंजाइम है जो सुक्रोज को ग्लूकोज प्लस फ्रक्टोज में कन्वर्ट कर देता है. एंड दिस इज द फर्स्ट स्टेप एंड दिस इज द वेरी वेरी इंपॉर्टेंट स्टेप. दीज टू मोनोसेक्राइड्स रेडिली एंटर द ग्लाइकोलाइटिक पाथवे. ये दोनों ग्लूकोज एज वेल एज द फ्रक्टोज बोथ द मोनोसेक्राइड्स एंटर इन टू द ईएमपी पाथवे. अब ये जो ग्लूकोज एंड फ्रक्टोज है ये हेक्सोकाइनेज. हेक्सो मतलब सिक्स. हमें पता है कि ग्लूकोज है, दिस इज अ सिक्स कार्बन मॉलिक्यूल. तो हेक्सोकाइनेज की हेल्प से क्या होता है, इसमें एक फास्फेट ग्रुप ऐड हो जाता है सिक्स पोजीशन पे एंड इट कन्वर्ट्स द ग्लूकोज इनटू ग्लूकोज सिक्स फास्फेट. फ्रक्टोज क्या है? फ्रक्टोज भी एक आइसोमर है ग्लूकोज का, तो फ्रक्टोज को भी हम ग्लूकोज में कन्वर्ट कर सकते हैं. बोथ द ग्लूकोज एंड फ्रक्टोज आर कन्वर्टेड इनटू ग्लूकोज सिक्स फास्फेट विद द हेल्प ऑफ द एंजाइम हेक्सोकाइनेज. ग्लूकोज एंड फ्रक्टोज आर फॉस्फोराइलेटेड. फॉस्फोराइलेशन का मतलब फॉस्फेट ऐड करना, फॉस्फेट को ऐड करना टू ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट बाय द एंजाइम हेक्सोकाइनेज. इट इज देन आइसोमराइज टू प्रोड्यूस फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट. ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट को फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट के अंदर कन्वर्ट कर देते हैं क्योंकि मैंने क्या बोला है, ग्लूकोज और फ्रक्टोज आर आइसोमर्स. सब्सिक्वेंट स्टेप्स ऑफ मेटाबॉलिज्म ऑफ ग्लूकोज एंड फ्रक्टोज आर सेम. चाहे आप ग्लूकोज की मेटाबॉलिज्म करो, फ्रक्टोज की मेटाबॉलिज्म करो, द रेट इज सेम. नाउ हमें पता है ग्लूकोज इज कन्वर्टेड इनटू ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट, देन इट इज कन्वर्टेड इनटू फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट. नाउ स्टेप्स ऑफ ग्लाइकोलाइसिस इंक्लूड्स अ टोटल ऑफ 10 स्टेप्स जिसमें से हमने फर्स्ट टू स्टेप्स कर लिए फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट के बनने तक. नाउ द फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट इज अगेन फॉस्फोराइलेटेड. मतलब फॉस्फोराइलेटेड का मतलब है कि इसमें दोबारा से फॉस्फेट ऐड की जाती है. और ये फॉस्फेट आती कहाँ से है? एटीपी. एटीपी के अंदर 3 फॉस्फेट्स है, उसका एक फॉस्फेट कौन ले रहा है? फ्रक्टोज ले रहा है. एंड इट इज कन्वर्टिंग इटसेल्फ इनटू बाइफॉस्फेट. एक फॉस्फेट उसका सिक्स पोजिशन पे लगा हुआ था पहले से, दूसरा फॉस्फेट उसका लग गया फर्स्ट पोजिशन के ऊपर. इसी के साथ जो एटीपी है, एटीपी इज कन्वर्टेड इनटू एडीपी. मतलब एडिनोसाइन ट्राइफॉस्फेट से वो डाइफॉस्फेट बन गया. ठीक है स्टूडेंट्स, दीज आर द फर्स्ट 3 स्टेप्स ऑफ ग्लाइकोलाइसिस. नाउ फोर्थ स्टेप के अंदर क्या होता है? हमें पता है फ्रक्टोज 1,6 बाइफॉस्फेट हो गया, बाइफॉस्फेट और बिसफॉस्फेट वी कैन कॉल इट. तो ये क्या है? ये 6 कार्बन प्रोडक्ट है. ये 6 कार्बन प्रोडक्ट अब किस में कन्वर्ट हो रहा है? PGAL, फॉस्फोग्लिसरेट एल्डिहाइड PGAL एंड डाइहाइड्रोक्सी एसीटोन फॉस्फेट. इसकी शॉर्ट फॉर्म है DHAP, डाइहाइड्रोक्सी एसीटोन फॉस्फेट. ये दोनों क्या है? 3-3 कार्बन के प्रोडक्ट्स हैं. ठीक है, फ्रक्टोज इज अ 6 कार्बन प्रोडक्ट. 6 कार्बन को हमने डिवाइड कर दिया 3-3 कार्बन के 2 प्रोडक्ट्स के अंदर. उसमें से एक प्रोडक्ट है PGAL जो क्या करता है, आगे के स्टेप्स कन्वर्ट करता है. एंड DHAP क्या करता है? PGAL में कन्वर्ट होके फिर वो भी क्या करता है, दोबारा से स्टेप कन्वर्ट करता है. तो स्टूडेंट्स देखो, PGAL बाय फॉस्फोग्लिसरेट के अंदर कन्वर्ट हो जाता है. फॉस्फोग्लिसरिक एसिड के अंदर एक और फॉस्फेट ऐड हो गया एंड ये क्या बन गया? बाय फॉस्फोग्लिसरेट. एक तो इसने PGAL इसने बनाया, एक DHAP PGAL में कन्वर्ट होके इसने बनाया. इसीलिए यहाँ पे 2 लिखा हुआ है. 2 क्यों लिखा हुआ है स्टूडेंट्स, ये ध्यान से सुनना. 2 क्यों लिखा हुआ है? बिकॉज एक तो PGAL इसने डायरेक्टली बना लिया BPGA, दूसरा DHAP PGAL में कन्वर्ट हो गया और दूसरा मॉलिक्यूल इसने बना लिया. ठीक है,
अब इसके पास ये दो मॉलिक्यूल्स हैं, वन मॉलिक्यूल ऑफ पीजीए इज मेकिंग द फॉस्फोग्लिसरिक एसिड, टू मॉलिक्यूल्स ऑफ पीजीए विल बीपीजीए विल मेक टू फॉस्फोग्लिसरिक एसिड, दोनों क्या है थ्री कार्बन प्रोडक्ट्स हैं। स्टूडेंट्स देखो ये बाय फॉस्फो था, इसमें दो फॉस्फेट थे, यहाँ पे एक फॉस्फो रह गया, तो मतलब ये एक फॉस्फो कहाँ पे दिया गया एडीपी को एटीपी में कन्वर्ट करने के लिए, यहाँ पे हमारा फर्स्ट एटीपी की फॉर्मेशन हो रही है एंड यहाँ पे हमारे फर्स्ट एनएडीएच की फॉर्मेशन हो रही है। सिक्स स्टेप के अंदर फर्स्ट एनएडीएच की फॉर्मेशन, सेवन स्टेप के अंदर फर्स्ट एटीपी के फॉर्मेशन। नाउ टू फॉस्फोग्लिसरिक एसिड, दो मॉलिक्यूल्स हैं फॉस्फोग्लिसरिक एसिड के, दैट कन्वर्ट्स इटसेल्फ इनटू टू फॉस्फोग्लिसरेट। अब यहाँ पे फॉस्फेट है जो वो सेकंड पोजीशन पे आ जाता है एंड इट कन्वर्ट्स इटसेल्फ इनटू टू फॉस्फोग्लिसरेट, ये भी क्या है दो, एक फॉस्फोग्लिसरिक एसिड एक टू फॉस्फोग्लिसरेट बनाएगा, दो फॉस्फोग्लिसरिक एसिड टू फॉस्फोग्लिसरेट बना रहे हैं। और टू फॉस्फोग्लिसरेट क्या कर लेगा, एक वाटर मॉलिक्यूल को रिलीज करने के बाद PEP में कन्वर्ट हो जाएगा, PEP मतलब फॉस्फोइनोल पाइरुवेट, फॉस्फोइनोल पाइरुवेट ADP को ATP में कन्वर्ट करके, मतलब यहां से एक क्या हो गया वन फॉस्फेट इज माइनस, एक फॉस्फेट माइनस करके ये क्या कर लेगा पाइरुविक एसिड में कन्वर्ट कर लेगा। यहाँ पे दो क्यों है, क्योंकि PEP भी दो थे हमारे पास, फॉस्फोग्लिसरेट भी क्या थे दो थे। So this is all about the glycolysis. Glycolysis क्या होता है? 10 steps का बना होता है। इसके अंदर first step के अंदर fructose is converted into glucose, then it is converted into glucose 6 phosphate, then it is converted into fructose 6 phosphate. Fructose 6 phosphate से fructose 6 biphosphate में convert हो जाते हैं। Fructose 6 biphosphate converts itself into triose phosphate and dihydroxyacetone phosphate. मतलब ग्लिसरेल्डिहाइड 3 फॉस्फेट एंड डाइहाइड्रोक्सी एसीटोन फॉस्फेट। नाउ PGAL खुद को 1,3 बायफॉस्फोग्लिसरिक एसिड के अंदर कन्वर्ट कर लेता है, एंड देन एक फॉस्फेट ग्रुप किसको दे देता है एडीपी को दे देता है टू कन्वर्ट इटसेल्फ इनटू एटीपी, एंड खुद क्या हो जाता है 3 फॉस्फोग्लिसरिक एसिड में कन्वर्ट हो जाता है। बाय फॉस्फोग्लिसरिक से ये सिर्फ फॉस्फोग्लिसरिक रह गया, अब दो मॉलिक्यूल्स ऑफ फॉस्फोग्लिसरेट ग्लिसरिक एसिड के फॉस्फोग्लिसरेट में कन्वर्ट हो गए, एंड आफ्टर रिलीजिंग वाटर दिस टू फॉस्फोग्लिसरेट इज कन्वर्टेड इनटू फॉस्फोइनोल पाइरुवेट। अब फॉस्फोइनोल पाइरुवेट अपना फॉस्फेट क्या दे देता है एटीपी को दे देता है, एंड देन इट इज कन्वर्टेड इनटू पाइरुविक एसिड, एंड पाइरुविक एसिड इज द एंड प्रोडक्ट। स्टूडेंट्स यहाँ पे देखो दो एटीपी यूज हुए थे, दो एटीपी यूज हुए थे एंड चार एटीपी बने हैं। चार कैसे बने, दो तो यहाँ पे हमें एक शो किया गया है लेकिन ये रिएक्शन दो बार हुआ है इसलिए दो एटीपी बन रहे हैं यहाँ पे, दो एटीपी बन रहे हैं यहाँ पे सेम, क्योंकि हमें रिएक्शन एक बार दिखाया गया है लेकिन ये हो क्या रहा है दो बार हो रहा है। यहाँ पे लिखा है ना टू फॉस्फोइनोल पाइरुवेट मॉलिक्यूल्स मेक टू पाइरुविक एसिड, एक फॉस्फोइनोल पाइरुवेट एक पाइरुविक एसिड बनाता है, दो फॉस्फोइनोल पाइरुवेट दो एटीपी बनाएंगे। ठीक है स्टूडेंट्स, सो दिस इज द नेट, नेट अगर हमें देखना हो कि ग्लाइकोलाइसिस के अंदर एटीपी यूज कितने हो रहे हैं, टू एटीपीज यूज्ड, फोर एटीपीज फॉर्म्ड, वन टू NADH formed, NADH क्यों फॉर्म हुए हैं क्योंकि ये भी रिएक्शन जो है ये दो बार हो रहा है। ठीक है, एक बार PGAL के बनने से, एक बार PGAL को BPGA में बनने से, एंड दूसरी बार ट्रायोस फॉस्फेट PGAL बना के दोबारा से BPGA बनाता है तब। नेट गेन आफ्टर ग्लाइकोलाइसिस, टू एटीपीज़
and 2 NADPH. Okay, students. So, this was all about the glycolysis and its step. I hope it was clear to everybody. Now, students, glycolysis ne pyruvic acid bana liya. Ye jo pyruvic acid hai, ye teen raste pe ja sakta hai. First is it can make the lactic acid. Second is it can make the alcohol. Third is it can go into the aerobic respiration. Aerobic respiration mein jaane ke baad ye kya banayega? Complete oxidation karke हमारे जो प्रोडक्ट्स हैं वो कंप्लीटली बनाएगा. इन डिफरेंट सेल्स पाइरुविक एसिड इज हैंडल्ड इन थ्री वेज. फर्स्ट इज लैक्टिक एसिड बना सकता है, अल्कोहल बना सकता है, या फिर एरोबिक रेस्पिरेशन में जाने के बाद ये कंप्लीट ऑक्सीडेशन कर सकता है, मतलब कार्बन डाइऑक्साइड एंड वाटर के अंदर कन्वर्ट कर सकता है खुद को. Now, first of all, let us understand the anaerobic respiration, that is the fermentation. Fermentation two types ki hoti hai, humne abhi dekh hi liya. It is the incomplete oxidation of glucose under anaerobic condition. It occurs in many prokaryotes and unicellular eukaryotes. ये prokaryotes के अंदर होती है, कई eukaryotes के अंदर भी होती है, unicellular होते हैं जो, मतलब monerans and protists के अंदर होती है. Types of fermentation, alcoholic fermentation and lactic acid fermentation. मतलब ये pyruvic acid जो हमारे पास है वो क्या बना सकता है? Alcohol बना सकता है and on the other hand it can make the lactic acid. So first is the alcoholic fermentation. Here the pyruvic acid formed from glucose is converted to carbon dioxide and ethanol. Alcoholic fermentation ke andar kya hai? Alcohol ki formation hogi. Pyruvic acid is converting itself into carbon dioxide and ethanol. Enzymes yahan pe kaun kaun se use ho rahe hain? Pyruvic acid decarboxylase and alcohol dehydrogenase. Jiske paas ye do enzymes honge wo alcohol banane mein kamyab hai. Jiske paas ye do enzymes nahi hai wo nahi bana sakta. Ye enzymes kiske paas hote hain? Yeast ke paas. इसीलिए जो यीस्ट है दैट इज यूज्ड इन द फॉर्मेशन ऑफ अल्कोहल ब्यूरिंग फैक्ट्रीज के अंदर, ब्यूरिंग इंडस्ट्रीज के अंदर ये यूज होता है. यीस्ट क्या होता है, खुद को पॉइजन कर लेता है जब इसका अमाउंट 13% से इंक्रीज हो जाता है. इसीलिए जो अल्कोहल फॉर्म हुई होती है वो जहरीली हो जाती है, ठीक है, जिसको जहरीली शराब बोलते हैं. नेट एटीपी प्रोडक्शन फ्रॉम फर्मेंटेशन ऑफ वन ग्लूकोज मॉलिक्यूल इज 2 एटीपी. क्योंकि ग्लाइकोलाइसिस में ही जितने एटीपी यूज हो गए, बस जितने एटीपी फॉर्म हो गए उतने ही फॉर्म हो गए, उसके बाद कोई भी एटीपी की फॉर्मेशन नहीं हो रही है. नेक्स्ट इज लैक्टिक एसिड फर्मेंटेशन. हियर द पाइरुविक एसिड इज कन्वर्टेड टू लैक्टिक एसिड. पाइरुविक एसिड खुद को लैक्टिक एसिड के अंदर कन्वर्ट कर रहा है, जैसे कि लैक्टोबैसिलस बैक्टीरिया. लैक्टोबैसिलस बैक्टीरिया जो लैक्टोज शुगर को लैक्टिक एसिड के अंदर कन्वर्ट कर देता है, इसके लिए जो एंजाइम चाहिए दैट इज लैक्टेट डिहाइड्रोजिनेज. अल्कोहल के लिए कौन सा चाहिए था? अल्कोहल डिहाइड्रोजिनेज एंड पाइरुवेट डीकार्बोक्सिलेज. तो जिसके पास जो एंजाइम होगा उसी के अकॉर्डिंग उसका जो एनारोबिक रेस्पिरेशन का एंड प्रोडक्ट होगा. इन एनिमल्स व्हेन ऑक्सीजन इज इनएडिक्वेट ड्यूरिंग एक्सरसाइज पाइरुविक एसिड इन मसल सेल्स इज रिड्यूस्ड टू लैक्टिक एसिड बाय लैक्टेट डिहाइड्रोजिनेज. The reducing agent NADH plus H plus is reoxidized to NAD plus in both type of fermentation. तो इसमें both type of fermentation में जो हमारा NADH form हुआ था, ठीक है, glycolysis के अंदर दो NADH form हुए थे, वो दोबारा से NAD में convert हो जाते हैं, NAD में convert हो जाते हैं, और इसका कोई फायदा नहीं होता, ठीक है. तो सिर्फ और सिर्फ हमारे पास fermentation के case में क्या बचते हैं? दो एटीपी ही बचते हैं. लेकिन ठीक है, वो मोनेरन्स हैं, वो बहुत ही छोटे ऑर्गेनिजम्स हैं, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं, उनके लिए दो एटीपी काफी है. लेकिन हमारे लिए, वी आर ह्यूमन बीइंग्स, वी आर यूकैरियोटिक, वी आर वेरी कॉम्प्लेक्स बॉडीज, हमारे लिए इतनी ज्यादा कम एनर्जी इनफ नहीं है. प्लांट्स के लिए भी इतनी कम एनर्जी इनफ नहीं है. इसीलिए प्लांट्स क्या करता है, प्लांट्स अंडरगो क्रैब साइकिल.
So these are the drawbacks of fermentation. Energy production is very less, less than 7% of energy in glucose. And मतलब सिर्फ 7% से भी कम, जितनी ग्लूकोज एनर्जी दे सकता है उसकी 7% एनर्जी ही रिलीज होती है. लेकिन ठीक है, वो उन ऑर्गेनिजम्स के लिए कंप्लीट है. लेकिन सेकंड ड्रॉबैक इज हार्मफुल. वो क्या है कि लैक्टिक एसिड एंड अल्कोहल जो है स्टूडेंट्स, वो क्या होता है, वो हार्मफुल हो जाता है. समटाइम्स इट बिकम्स पॉइजनस एंड इट बिकम्स हार्मफुल एंड हजार्डस. हमारे अंदर भी जब हम बहुत ज्यादा एक्सरसाइज कर लेते हैं तो जो हमारी वाइट मसल फाइबर्स होती हैं वो क्या करती हैं, वो एनरोबिक रेस्पिरेशन करने लग जाती हैं, लैक्टिक एसिड फर्मेंटेशन करने लग जाती हैं. लैक्टिक एसिड की वजह से हमारी जो बॉडी के अंदर बहुत ज्यादा पेन होना शुरू हो जाता है. सो इसीलिए बोला जाता है कि ये प्रोडक्ट्स जो हैं, दीज आर हाजर्डस एंड दे आर पॉइजनस एज वेल एज हार्मफुल. ओके स्टूडेंट्स, सो दैट वॉज ऑल फॉर टूडेज टॉपिक. इन द नेक्स्ट क्लास वी आर गोइंग टू स्टार्ट विद द एरोबिक रेस्पिरेशन. टिल देन थैंक यू एंड हैव अ नाइस डे.